कल एक भाई ने पूछा कि मैं अपने बर्ड्स को ब्रीडिंग पे कैसे लाऊं। तो जैसे ही आप देखें कि आपके पट्ठों के केज में बर्ड्स के दरमियान कोई एक्टिविटी हो रही है, जिस तरह इस पेयर में वाइट और ब्लू में कोई एक्टिविटी है, तो आप इनको एक प्राइवेट सा बॉक्स दें और उस बॉक्स का साइज़ इतना होना चाहिए कि ये आराम से वहाँ में घूम फिर सकें और इनके लिए ख़ास प्राइवेसी रखें और उस जगह पे आना जाना कम कर दें। फूड में इनको मिक्स फीड दें, इनको एग फूड दें और लूसन जैसी सब्ज़ी दें। इन सब बातों पे जब आप अमल करेंगे तो इसी तरह आपके केज में भी बहुत सारे बच्चे आएंगे और आपका सेटअप भी हरा भरा हो जाएगा। अल्लाह हाफिज़।